बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं उमर आदिल और आप देख रहे हैं मसाला होम रेसिपीज़। तो आज लाया हूं आपके लिए चिकन करेला। बहुत ही आसान सी रेसिपीज़ है और जो लोग करेले के शौकीन हैं उनके लिए बहुत ही मज़ेदार। तो दोस्तों, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो लाल आइकन दबा के सब्सक्राइब करें। तो सबसे पहले एक कढ़ाई में ऑयल ले लें और उसमें 3 अदद मीडियम प्याज कटी हुई डाल दें। अब हमने इनको फ्राई करने हैं। तो इसके साथ ही हमने इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड करना है 1 टेबल स्पून। फिर हमने इसको अच्छे से पकाना है। अच्छी तरह मिक्स करें और 2 से 3 मिनट तक पकाएं इसको। तो दोस्तों, एक अलग पैन में ऑयल ले लेना है। तो करेले को अच्छे से वॉश कर लें। तो उसको अब हमने फ्राई करना है। इसको फ्राई करेंगे अच्छा सा तो इसकी जो कड़वाहट है वो ख़त्म हो जाएगी। तो इसको मीडियम आंच पे ही फ्राई करना है। अगर आप इसको 5-6 घंटे तक नमक लगा के रख दें वॉश करने के बाद, तो इससे भी इनकी कड़वाहट कम हो जाएगी। तो अब हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। इसको भी अच्छे से मिक्स कर लें और 2 से 3 मिनट तक फ्राई करें इसको भी। 2 से 3 मिनट फ्राई करें इसको। माशाल्लाह जी हो गया फ्राई। अब इसमें रेड चिली ऐड कर दें 1 टेबल स्पून। सॉल्ट ऐड करें 1 टेबल स्पून। पिसा धनिया ऐड करें 1 टीस्पून और हल्दी ऐड कर दें 1 टीस्पून। तो माशाल्लाह जी अच्छा से मिक्स करें। तो इसको भी 2 से 3 मिनट तक फ्राई करना है हमने। माशाल्लाह फ्राई हो गया। इसमें चिकन डालते हैं आप। अच्छा सा मिक्स करके चिकन को हमने 10 मिनट तक फ्राई करना है हल्की आंच पे। माशाल्लाह जी। तो अब हम दूसरी तरफ चेक कर लेंगे कि हमारे जो करेले हैं वो फ्राई हुए कि नहीं। तो माशाल्लाह फ्राई हो गए हैं, बस थोड़े बाकी हैं। इनको हल्की आंच पे फ्राई करना है कि जल ना जाए। बस थोड़े रह गए। वो करेले चेक कर लेंगे कि गल गए हैं कि नहीं। तो गल गए हैं तो इंशाल्लाह निकालते हैं इनको। तो जो हमारा सालन तैयार हो रहा है चिकन का, अब हमने उसमें ऐड कर देना है। उसके भी 10 मिनट हो गए हैं फ्राई करते हुए। नहीं जी, माशाल्लाह चिकन भी 10 मिनट हो गए फ्राई करते हुए। इसमें अब हम करेले ऐड करते हैं। माशाल्लाह जी। अब हमने इसको हल्की आंच पे पकाना है क्योंकि हमारी चिकन भी फ्राई हो गई है और करेले भी फ्राई हो गए हैं। तो बस मिर्च भी ऐड कर दें। इसको 5 से 10 मिनट तक मज़ीद हल्की आंच पे फ्राई करेंगे कि हमारे मसाले अच्छी तरह मिक्स हो जाए मसाले, ताकि तो हल्का सा पानी डाल लें। अब हमने इसको 5 मिनट के लिए दम पे रखना है। माशाल्लाह जी माशाल्लाह, चिकन करेला तैयार है। गरम गरम नोश फरमाएं। दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो लाल बटन दबा के सब्सक्राइब करें ताकि हमारे आने वाली हर न्यू वीडियो आप तक पहुंच सके। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जज़ाकल्लाह जी।